हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज हम पहाड़ में घूम रहे हैं चोपता में। और आप देखो दोस्तों, क्या मस्त नज़ारा है, इतना बढ़िया नज़ारा है दोस्तों। आप लोग को देख के खुश हो जाओगे। और ये वीडियो में आप लोगों के लिए बना रहा हूँ दोस्तों। ये देखो, मैं एक हाथ से स्कूटी चला रहा हूँ और एक हाथ से फ़ोन पकड़ा है मैंने। पर पहाड़ों में बहुत डेंजर होता है इस तरह से चलाना। क्या करें दोस्तों, आप लोग असाइनमेंट करना पड़ेगा। ये देखो दोस्तों, आगे गांव है। ये बहुत ही अच्छा नज़ारा है दोस्तों चोपता में। आप लोग भी ज़रूर आए कभी इस इलाके में। यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे पहाड़ हैं, पेड़ हैं, झरने हैं, रोड है। ये देखो, और दोस्तों गाड़ी चलाने का मज़ा तो पहाड़ों में ही है, शहरों में भी। आप देखो, मैं इस तरह से गाड़ी चला, पर दोस्तों आप लोग मत करिए एक हाथ से ड्राइविंग, क्योंकि मैं तो भली भांति यहाँ की रोड से वाकिफ़ हूँ। तो आप लोग इतना रिस्क ना लें, सेफ एंड सिक्योर चलें। ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ दोस्तों, एंटरटेनमेंट के लिए। बाकी ये देखिए, आगे मोड़ है, बट कुछ भी हो सकता है ना दोस्तों। तो इसलिए सेफ चलें और सिक्योर चलें। लाइफ है तो सब कुछ है, जान है बल जहान है। तो ये दोस्तों, मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ ताकि आप लोग देख सकें कि पहाड़ों में क्या क्या होता है, क्या क्या नहीं होता है। आगे दोस्तों रोड ऐसी चल रही है। मेरा बैक कैमरा जो है वो एक्टिवेट नहीं है, तो इसलिए फ्रंट कैमरे से ही मैं आप लोगों को वीडियो बना रहा हूँ। हो सकता है कुछ दिक्कत हो सकती है आप लोगों को देखने में, बट सॉरी दोस्तों, क्योंकि बहुत रिस्की टाइप में वीडियो बना रहा हूँ मैं। तो आप लोग जो है लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। अपने भाई को भी वो करें आगे। ये देखो, ये देखो दोस्तों, पहाड़ों में आगे फ्रंट कैमरे से अगर वीडियो आ रही हो दोस्तों, तो ये देखो मेरी गाड़ी की स्पीड इतनी है और मैं गाड़ी चला रहा हूँ। यहाँ पर मोड़ है, सब कुछ है। ये देखो दोस्तों, और दोस्तों आप लोग भी आओ यहाँ। तो यहाँ पर जो है फलासी में जो है अपने मंदिर है देवता जी का, बहुत बड़ा मंदिर है। आप लोग ज़रूर आए और आप लोगों की सारी मनोकामना पूरी हो, इस बात का मैं आपको वो देता हूँ। ये देखो दोस्तों, ये आ गया छतौरा। बाकी दोस्तों सॉरी डिस्टर्ब कर रहा हूँ, तो जो वीडियो मैं आगे बना नहीं सकता हूँ क्योंकि बहुत ही डेंजर रास्ता है और वीडियो में बना नहीं पाऊँगा दोस्तों, क्योंकि एक हाथ से ड्राइविंग करना बहुत डिफ़िकल्ट होता है, आप लोग तो जानते हैं। बाकी देखो सामने पहाड़, झरने। मैंने फ्रंट कैमरा ऑन किया है दोस्तों, तो जो भी आप लोगों को इसमें दिख रहा होगा, ये गांव है, ऊपर बाजार है, वहाँ से आया दोस्तों। ये सामने गांव है और वहाँ सामने मेरा ससुराल भी मैं आप लोगों को दिखाऊँगा। अब ये आ गया फलासी। ये है दोस्तों फलासी 3 किलोमीटर। तो फलासी में दोस्तों बहुत बड़ा मंदिर है, आप लोग जरूर दर्शन करना। यहाँ पर जो है फलासी में हमारे नागराज देवता जी का बहुत बड़ा मंदिर है, प्राचीन मंदिर है। तो आप लोग जरूर आना दोस्तों। ये देखो खेती
पहले यहाँ की रोड जो है दोस्तों कच्ची थी, लेकिन अब पक्की हो गई है। क्योंकि मैं पिछले टाइम आया था तो पूरी रोड ख़राब थी, पानी था, बरसात थी।